हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. द फर्स्ट हार्ट साउंड लब occurs in dash phase of the cardiac cycle. Option A is saying isometric relaxation, option B atrial diastole, option C ventricular diastole, option D ventricular systole. चलो बच्चों, कुछ की कॉन्सेप्ट के ऊपर बात करेंगे, थोड़े से चीजों को हम अच्छे से जानेंगे. चीजों को हम क्या करेंगे, अच्छे से जानेंगे. देखो बच्चों, हम पॉइंट्स के ऊपर बात करते हैं. देखो, द हार्ट साउंड, द फर्स्ट हार्ट साउंड क्या है? लब है. क्या है? फर्स्ट हार्ट साउंड क्या है? लब है. वो बेसिकली कब होता है? इट्स कॉज्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द mitral एंड द ट्राइकस्पिड बल्ब इज क्लोज ड्यू टू. ऐसे लिखो आप, ऐसे छोड़ दो आप, बिल्कुल ऐसे लिखो. इज क्लोज ड्यू टू bulbs of between atria and ventricle, जो बेसिकली होता है क्या क्या? एक है बाइकस्पिड, एक क्या है? बाइकस्पिड, और एक क्या है? ट्राइकस्पिड. एक क्या है? ट्राइकस्पिड. और कब होएगा ये? कब होएगा ये? कब होएगा? इन द बिगिनिंग ऑफ ventricular systole. In the beginning of ventricular systole. In the beginning of the ventricular systole, the first heart sound lobe is caused due to the closure of the valves between atria and ventricle, that is bicuspid and tricuspid, in the beginning of the ventricular systole. पहले हमने लब के ऊपर बात कर ली. अब देखो सेकेंड हार्ट साउंड क्या है? सेकेंड हार्ट साउंड क्या है? सेकेंड हार्ट साउंड है क्या? डब. सेकेंड हार्ट साउंड क्या है? डब. एक चीज याद रखो, जो लव है वो क्या होता है? लो पिच होता है. वो हार्ट साउंड क्या होता है? लो पिच होता है, लॉन्गर टाइम तक चलता है, और क्या होता है? वो लाउडर भी ज्यादा होता है. वो क्या होता है? लाउडर भी ज्यादा होता है. लेकिन डब ये हाई पिच होगा, कम टाइम तक चलेगा, लेस टाइम तक चलेगा, और उतना ज्यादा लाउडर भी नहीं होगा. ये सेकेंड हार्ट साउंड कब होता है? जब सेमिलुनर वाल्व क्लोज होता है. सेमिलुनर वाल्व क्लोज होता है उस टाइम पे, सेमिलुनर वाल्व जब क्लोज होगा उस टाइम पे क्या होगा? ये सेकेंड हार्ट साउंड जो डब है वो चलेगा. और यहाँ पे क्या होगा बच्चों? यहाँ पे क्या होगा? वेंट्रिकुलर. क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे क्या होगा? वेंट्रिकुलर. एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा. क्या होगा? एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, मतलब वेंट्रिकुलर डायस्टोल आएगा तब चलेगा. तो हमने दोनों चीजों के ऊपर बात कर ली. एक है फर्स्ट साउंड के ऊपर बात कर ली जो बेसिकली लब है, और दूसरा हमने सेकेंड हार्ट साउंड के ऊपर बात कर ली जो बेसिकली क्या है? डब है. हमने क्या देखा? लब लो पिच होता है, लॉन्गर होता है, लाउडर होता है, और बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है बेसिकली. और यहाँ पे एट्रिया और वेंट्रिकल का जो वाल्व्स होता है, बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, ये क्लोज होने वाला होता है. और डब बेसिकली हाई पिच होता है और लेस टाइम तक चलता है. सेमिलुनर वाल्व क्लोज होने की वजह से होता है और एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे दिखता है. तो बच्चों बता दो अभी कौन सा आंसर होगा? पहला क्या बोलते हैं? फर्स्ट हार्ट साउंड ऑफ लब ऑकर्स इन डैश फेज ऑफ कार्डियक साइकिल. आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन कौन सा हो जाएगा बच्चों? बताओ. आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन नहीं. एट्रियल डायस्टोल नहीं. वेंट्रिकुलर डायस्टोल नहीं. क्या पूछा था हमने? क्या बोला था? बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, मतलब वेंट्रिकुलर सिस्टोल. दैट विल बी द आंसर. तो यहाँ पे कौन सा आंसर है बच्चों? आप तो बता सकते हो. ऑप्शन डी विल बी द आंसर ओवर हियर. The first heart sound love occurs in dash phase of cardiac cycle, that is basically option D, ventricular systole will be the answer over here. So hopefully बच्चों you understand this question very well. Best of luck बच्चों.